खांसी मिलते हैं। ठीक है बैठिए। क्या दिक्कत हो गया है पापा? अरे खांसी हो गया। खांस के दिखाइए तो। कल ना बाबू इधर आता बाबू। ये कैसा खांसी है जी? एक जगह शांति से काहे नहीं बैठते हैं? खांसी ऐसा तब क्यों करो? खड़ा था बाबू और इधर आता बाबू ना। अरे इधर आप क्या कर रहे हैं? टिप टाप कर रहे हैं इधर। अरे आप इधर कैसे बैठ गए जी? उठिए उठिए यहाँ। बाबू उधर कला बैठे इधर। अरे कहाँ चल गए? इधर बैठ गए। क्या समाचार है भाई जी? सब कैसे हो गए? अरे आइए आइए आइए, आप इधर आइए। अरे इसको रखिए ना भाई। क्या कर रहे हैं महाराज? बाबू चलो ना एक जगह बैठा फिर से। अरे कहाँ गए? लेट गए? अच्छा ठीक है, लेट रहिए। चलो रुकिए, आपका थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। अरे यार, हमको काहे आला लगा रहा है?